दोस्तों, अगर आपके पास भी स्कॉर्पियो S11 है तो कभी ना कभी आपने भी ये प्रॉब्लम फेस किया होगा। तो जैसे कि मैं बताऊंगा, चाबी ऑन करने से डैशबोर्ड का अंदर से, ये देखिए मैं ऑन कर रहा हूँ, डैशबोर्ड का अंदर से एक कट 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 साउंड आता है, ये सुनाई देगा आपको। रुकिए, ये सुनने को मिला ना। तो इसके लिए आपको कुछ भी परेशान नहीं होना है। इसके लिए ये एक मोड एक्चुएटर होता है एसी का, और ये जो एक्चुएटर है इसका लोकेशन यहीं पर होता है। ये टूल बॉक्स हम जिस खोलने के बाद ही बगल में रहता है, ये यहाँ रहता है ये चीज़। कैमरे से शायद अच्छा से दिखाई नहीं देगा, ये कट कट कर रहा है देखिए। तो ये एक्चुएटर आपको चेंज करना है। ये एक्चुएटर अगर आप चेंज करेंगे तो आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। थैंक यू।